अरे सुनो सुनो, आज मैं बनाने वाली हूँ एकदम चटपटी खट्टी मीठी चाट। ऐसी चाट की खाते ही बोलोगे बस और दे दो। तो सबसे पहले लेते हैं उबले हुए आलू, उबले चने, कटा हुआ प्याज, टमाटर, हरी मिर्च और थोड़ा सा धनिया। अब मैं आलू को ऐसे छोटे छोटे टुकड़ों में काट रही हूँ। देखो, ज़्यादा बड़े नहीं होने चाहिए वरना मज़ा नहीं आएगा। वैसे घर में कोई काम ना करे लेकिन चाट खाने में सब आगे रहते हैं। चलिए शुरू करते हैं असली जादू। एक बाउल में डाल दिए हैं आलू, चने, प्याज, टमाटर। अब डालते हैं नमक स्वाद अनुसार, लाल मिर्च पाशे, चाट मसाला, भुना जीरा पाउडर। अब इसमें डालते हैं थोड़ी सी खट्टी इमली की चटनी और मीठी सौंठ की चटनी। देखो कैसे मैं इसे अच्छे से मिक्स कर रही हूँ। हर एक चीज में मसाला लगना चाहिए। अब ऊपर से डालेंगे नींबू का रस, इससे आएगा जबरदस्त खट्टापन। अब हमारी चाट लगभग तैयार है। अब इसमें डालते हैं कुरकुरी सेव, थोड़ा सा हरा धनिया और चाहो तो ऊपर से अनार के दाने भी डाल सकते हो। देखो कितनी सुंदर लग रही है और टेस्ट तो उससे भी ज्यादा जबरदस्त है। वाह, एकदम बाजार वाली चाट भी फेल।